सीतोपलादी चूर्ण और स्विलिन टैबलेट, इन दोनों दवाओं का आज मैं फायदे बताऊंगा, जो सर्दी, खांसी, कफ, नमूनिया के लिए बहुत ही फायदेमंद है। एस्नोफिलिया, सर्दी, खांसी किसी को अगर बराबर बना रहा है, एलर्जी की समस्या है, नाक से पानी आ रहे हैं, या खांसी है, गले में खराश है और बहुत दिनों से है, तो मैं सीतोप्लादी चूर्ण और स्विलिन टैबलेट का फायदे बताऊंगा, जो सर्दी, खांसी, कफ के लिए बहुत ही ब्रांड आयुर्वेदिक औषधि है। दोस्तों, सीतोप्लादी चूर्ण का एमआरपी 130 रुपया है। ये 100 ग्राम में मिल जाएंगे और ये डाबर आयुर्वेदिक के दुकान पे मिलेंगे। ऐसे कहीं भी सीतोप्लादी चूर्ण आप आयुर्वेदिक या अंग्रेजी दवा के दुकान से ले सकते हैं। और इसमें खाने का विधि है, 1 चम्मच शहद के साथ में सुबह शाम खाना खाने के बाद इसको रोजाना सेवन करें। जो सर्दी, खांसी, कफ, नमूनिया बुढ़ापे के कारण या किसी भी अवस्था में हो जाता है तो बहुत ही फायदेमंद है। और मैं बात करूंगा स्विलिन टैबलेट का। ये स्विलिन टैबलेट दोस्तों हमदर्द कंपनी का है, जो नेचुरल कोंग एंड कोल्ड रेमेडी, बहुत ही अच्छा ये टैबलेट है। जो इसका टैबलेट का पैकिंग है दोस्तों 60 टैबलेट और एमआरपी है 117 रुपये। जो इसमें कॉम्बिनेशन है मेन घटक पुदीना, दालचीनी, तुलसी, अड़ूसा, जिनके प्राकृतिक गुणों से भरपूर है। ये 2 टैबलेट सुबह शाम खाना खाने के बाद अगर रोजाना इसको इस्तेमाल करते हैं तो सर्दी, खांसी, कफ, नमूनिया को ठीक करने में बहुत ही मददगार और बहुत ही फायदेमंद है। जो हमदर्द का ब्रांड कंपनी का दवा है और ये बहुत ही अच्छा इम्पोर्टेंट औषधि है। इसको सेवन अगर लगातार आप 2 से 3 महीना अगर कर लेते हैं या 1 महीना भी अगर लगातार सेवन करते हैं तो पुराने 6 महीना या साल भर से सर्दी, खांसी, एसनोफिलिया जिनका बना आ रहा है तो उसमें आपको 100% ठीक करने का क्षमता रखती है। ऐसे दोस्तों, अगर आपका ज़्यादा समस्या है तो किसी नज़दीकी डॉक्टर को सलाह से इस दवा को सेवन करें